नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकिराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर आप हेडफोन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको हेडफोन साउंड प्रॉब्लम आ रहा है, अगर आपके जो हेडफोन है उसमें साउंड नहीं है, तो दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हो सकती है, कैसे फिक्स करना है, आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसके रिगार्डिंग पर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। ठीक है, तो अगर दोस्तों आपको भी इस तरह का कोई भी इशू, कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देख लेना और अपना सॉल्यूशन कर लेना। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको कुछ रीजंस बताऊंगा कि किस वजह से आपका जो हेडफोन है उसमें साउंड नहीं आ रहा है, आपको क्या क्या करना होगा, किस तरीके से फिक्स करना है अपना प्रॉब्लम को। तो हेडफोन साउंड दोस्तों जब नहीं आते हैं, यहाँ पर सिर्फ दो ही रीज़न होते हैं। एक तो है दोस्तों आपके हार्डवेयर का इशू, और दूसरा है दोस्तों यहाँ पर आपके सॉफ्टवेयर का इशू। ठीक है, कभी कभार सॉफ्टवेयर क्रैश हो जाने के बाद आपका इस तरह का इशू हो जाते हैं, सॉफ्टवेयर क्रैश का प्रॉब्लम भी हो सकते हैं। तो पूरा सॉल्यूशन आप देखिए, जो कुछ आपको करना है आप वीडियो ख़त्म होने के बाद ही डिसाइड करें। तो आज के इस वीडियो को दोस्तों पूरा देख लेना। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर हमें ट्विटर पर फॉलो करके मैसेज जरूर करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको जो है हेडफोन पे साउंड वगैरह नहीं आ रहा है, ठीक है, डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कर ले। रिस्टार्ट करने के बाद आप चेक कीजिए अपने फ़ोन पे, अगर ब्लूटूथ वगैरह कुछ भी ऑन है तो उन सब को ऑफ़ कर दीजिए। जितने भी एप्लीकेशन है सबको क्लोज़ कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों म्यूज़िक ऐप को ऑन करें और दोबारा से हेडफोन को प्लग करके देखिए। ठीक है, और चेक कीजिए हेडफोन साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। और दोस्तों मेक श्योर आप जो है यहाँ पर साउंड को इंक्रीज़ करें आपका हेडफोन का। ठीक है, हेडफोन साउंड इंक्रीज़ कीजिए तभी आपको साउंड सुनाई देगा। तो ये सॉल्यूशन आप करके देख लीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, नहीं होते तो जाइए अपने मोबाइल के सेटिंग पर, अबाउट फ़ोन को ऑन करें, स्टोरेज पर जाए और स्टोरेज पे जाके अपने फ़ोन का कैश डेटा को क्लियर आप कर दीजिए। ठीक है, ओके करके आपको कैश डेटा को क्लियर करना है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर जाना है और नीचे जाके दोस्तों यहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट जो दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है। एम आई साउंड इन्हेंसर को ओपन कर देना है। उसके बाद आपका जो हेडफोन यहाँ पर रिमोट बटन से उसको कंट्रोल वॉल्यूम पे आप सेट कर दीजिएगा। ठीक है, कंट्रोल वॉल्यूम पर आपको सेट करना है। तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो है नीचे, ठीक है, सेट करना होगा। तो इसको चलिए एक बार दोबारा से सेट करते हैं। तो अभी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ईयरफोन टाइप। तो आपको कौन सा ईयरफोन यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, आप कौन सा वाला ईयरफोन यूज़ कर रहे हैं, आप यहाँ पर उसको सेलेक्ट कर लीजिए। हेडफोन है, हेडफोन सेलेक्ट कीजिए। ठीक है, जनरल है कोई, आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं जनरल हेडफोन, तो आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप चेक करके देखिए प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो ये सारे सॉल्यूशन आप यहाँ पर कर सकते हैं। अगर दोस्तों यहाँ पर आपको जो है प्रॉब्लम आ जाते हैं दोबारा से, ठीक है, तो आप दोस्तों अपने जो ईयरफोन है उसको बदल के देखिए। तो कभी कभार दोस्तों उसमें प्रॉब्लम होने की वजह से आपको दिक्कतें आ सकती हैं। ठीक है, तो उससे कई बार जो है अपना प्रॉब्लम सॉल्व आप कर सकते हैं। ठीक है, तो आपका जो दोस्तों यहाँ पर हेडफोन है वो भी दोस्तों टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। साथ साथ दोस्तों वो हेडफोन जो है आपका सपोर्टेड वाला होना चाहिए। ठीक है, अगर आपके जो हेडफोन है वो सपोर्टेड वाला हेडफोन नहीं है तो आपको सपोर्टेड वाला हेडफोन लेना होगा, क्योंकि दोस्तों यदि सपोर्ट नहीं करते आपके फ़ोन पे तो कोई फ़ायदा नहीं है उसका यूज़ करना। ठीक है, तो वो काम नहीं करेगा। तो सपोर्टेड हेडफोन यूज़ करें, उसमें आपको अच्छा खासा साउंड मिल जाएगा। साउंड सेटिंग मैंने आपको शो करके बता दिया, उसको यूज़ करें। और सबसे मेन अपना अबाउट फ़ोन पर जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट कर ले। ठीक है, तो ये सारे सॉल्यूशन के बाद आपका जो हेडफोन साउंड का इशू है डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। बाई एनी चांस मान लीजिए प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो आप क्या कर सकते हैं, तो आप दोस्तों जाइए किसी भी टेक्नीशियन के पास। ठीक है, और प्रॉब्लम जो है उनके पास जाके आपको फिक्स करना होगा। तो कई बार दोस्तों क्या होता है, आपके जो यहाँ पर हेडफोन का प्लग वगैरह होता है तो उसमें दोस्तों ख़राबी हो जाते हैं। ठीक है, तो जाके आपको फिक्स करना होगा, तभी आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो बस दोस्तों इतना सॉल्यूशन आपके जो साउंड प्रॉब्लम आ रहा है यहाँ पर वो फिक्स कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।